देख सकते हैं गाइस, सरिया बन चुका है और बांध रहे हैं, थोड़ा रह गया है और मसाला हमारा रेडी हो चुका है। लेंटर पड़ने की तैयारी है। देख सकते हैं पानी पड़ रहा है मसाले में, कुछ ही देर जा रही है और बाकी काम रह गया है। रोक भी लगाने की है, अभी रोक भी लगानी है चारों तरफ इसकी। ये हमारे सतेंद्र भाई सरिया बांध रहे हैं और मैं भी सरिया बनवा रहा हूँ। काफ़ी हाइट है ऊपर, देख सकते हैं जैसे कि सामने गाड़ी खड़ी है, काफ़ी